बच्चों को स्नोरिंग क्यों होती है? कुछ पेरेंट्स मेरे पास आते हैं कि बच्चे रात को स्नोर करते हैं। उसका कारण है जो हमारे नाक के पीछे एक टॉन्सिल लाइक स्ट्रक्चर होता है जिसे हम एडिनॉइड बोलते हैं। कुछ बच्चों का वो बढ़ जाता है जिसकी वज़ह से उनकी नाक ब्लॉक रहती है और जब वो सोते हैं तो उनको स्नोरिंग होती है। इस तरह के बच्चे मुँह खोल के साँस लेते हैं और सोते हुए बहुत ज़ोर से खर्राटे लेते हैं। इसको कन्फर्म करने के लिए हम एक एक्स-रे कराते हैं, एक्स-रे नेज़ोफैरिंक्स होता है। अगर ये बहुत ज़्यादा बड़ा होता है तो हम इसमें सर्जरी के लिए एडवाइस करते हैं। अगर ये थोड़ा बड़ा होता है तो नेज़ल स्प्रेज़ और स्टीम इन्हेलेशन की मदद से हम इसको कंट्रोल कर लेते हैं। अगर आपका बच्चा स्नोर करता है या आपके मुँह खोल के साँस लेता है तो एक ईएनटी स्पेशलिस्ट को ज़रूर दिखाएँ, ये एडिनॉइड की प्रॉब्लम हो सकती है।